अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्टी किचन पॉइंट में आप सभी का फिर से वेलकम है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सर्दियों से मुतालिक रेसिपी जो कि बहुत ज़्यादा मुफीद है और साथ में है सेहतमंद और टेस्टी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से माज़रत चाहूँगी क्योंकि काफ़ी दिनों से मेरी तबीयत नासाज चल रही थी, बट अल्लाह का शुक्र है अब मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर है, इसलिए आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज हम बनाएंगे गोंद के लड्डू, आप इसे ड्राई फ्रूट लड्डू भी कह सकते हैं। और ये सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा मुफीद भी होते हैं और खाने में भी बेहद मज़ेदार लगते हैं। ये रेसिपी स्पेशली सर्दियों में ही बनाई जाती है क्योंकि ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल हम ज़्यादातर सर्दियों में करते हैं क्योंकि इससे ठंड वगैरह दूर रहती है। सर्दी ज़ुकाम खांसी से हम अपनी फैमिली मेम्बर्स को बचा पाते हैं इसे, और ये अंदरूनी गर्माहट भी देते हैं। और सभी ड्राई फ्रूट्स का अलग अलग बेनिफिट है, तो ज़रूर आप इस लड्डू की रेसिपी को ट्राई करें। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है सूखा नारियल, जिसको ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। 2 कप मैंने यहाँ पर लिए हैं फूल मखाने। मखाने हमारी हड्डियों में जो दर्द वगैरह की शिकायत होती है वो दूर करते हैं। आधा कप मैंने यहाँ पर गोंद लिया है। अच्छी वाली गोंद का आप इस्तेमाल कीजिएगा जो अंदर तक क्रिस्पी हो जाए, इससे हमारी हड्डियाँ मजबूत रहती हैं। आधा कप ही मैंने यहाँ पर काजू लिए हैं। आधा कप मैंने यहाँ पे लिए हैं चारों मगज़, जिसके अंदर खरबूज के, तरबूज के, ककड़ी के और खीरे वगैरह के बीज शामिल हैं। मैंने यहाँ पर लिए हैं आधा कप बादाम। 1/4 कप मैंने यहाँ पर लिए हैं पिस्ता। और यहाँ पर मैंने आधा कप ही लिए हैं काले वाले अंगूरों की किशमिश, जो कि बहुत मुफीद होती है। बट अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसकी जगह ग्रीन वाले अंगूरों की किशमिश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम बनाएंगे गुड़ के अंदर, क्योंकि गुड़ ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है बनिस्बत चीनी के। आप चाहें तो इसे चीनी में भी बना सकते हैं, बट हम यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल कर रहे हैं। और इन लड्डू को बनाएंगे हम देसी प्योर घी में। देखेंगे हमारा घी कितना लग जाएगा। कम से कम घी के हम कोशिश करेंगे इस्तेमाल करने की, क्योंकि हमें अपने ड्राई फ्रूट सारे इसी में फ्राई करने हैं। तो तकरीबन 200 से 250 ग्राम घी का हम इस्तेमाल हमें करना पड़ेगा। तो चलें बनाना शुरू करते हैं अपने मज़ेदार लड्डू। तो सबसे पहले हम एक पैन ले लेंगे और इसके अंदर 1 बड़ा चम्मच घी का ऐड कर देंगे। घी को हम अच्छी तरह से पिघलने देंगे, हल्का सा गर्म कर लेंगे इसे ताकि अच्छे से मेल्ट हो जाए। और इसके मेल्ट होते ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सबसे पहले मखाने, क्योंकि मखानों को फ्राई करने में थोड़ा ज़्यादा घी की ज़रूरत होती है। तो इसको इस तरह से रेगुलर चलाते हुए हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। जब ये क्रिस्पी होने स्टार्ट हो जाएंगे तो ये सुकड़ के छोटे छोटे हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मखाने हमारे फ्राई हो चुके हैं, सुकड़ के छोटे छोटे हो गए हैं और हल्का सा इनका कलर भी चेंज हो गया है। बस अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे, फ्लेम को स्लो कर देंगे और इसको एक बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम फिर से पैन के अंदर 1 चम्मच घी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे गोंद और लो टू मीडियम फ्लेम पर गोंद को भी फ्राई कर लेंगे क्रिस्पी होने तक। और इसको चलाना नहीं छोड़ना है, रेगुलर चलाते रहना है। तो देखिए हमारा गोंद फूलना स्टार्ट हो गया है। बस इसको रेगुलर आप चलाते रहिए और लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई कीजिएगा, वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा। गोंद को फ्राई करने में भी थोड़े ज़्यादा घी की ज़रूरत होती है। ये देखिए गोंद भी हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका। 2 से 3 मिनट का टाइम लगा है इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करने में, और ये अच्छे से फूल चुका है, कहीं से भी अब ये कच्चा नहीं है, बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है। इसको भी हम उसी बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे। अब हम पैन के अंदर 1 चम्मच घी और ऐड करेंगे और घी के गर्म होते ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे बादाम, काजू और पिस्ते को, और इन तीनों को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करेंगे चलाते हुए। इनको भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। 1.5 से 2 मिनट का टाइम लगेगा इनको फ्राई करने में। बस इन्हें हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस इतना फ्राई कर लें आप इनको कि क्रिस्पी हो जाए। ये लीजिए काजू, बादाम और पिस्ते को भी हमने फ्राई कर लिया है 2 मिनट के लिए। इनको भी बाहर निकाल लेते हैं। इसको हम अलग बर्तन में शिफ्ट करेंगे। इसी के बचे हुए घी में डाल देंगे हम चारों मगज अपने, साथ में हम इसमें मुनक्का भी ऐड, किशमिश भी ऐड कर देंगे। मिक्स कर लेंगे।
मीडियम फ्लेम पे इसे भी तकरीबन 1 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, ताकि ये दोनों चीज़ें भी हमारी अच्छे से फ्राई हो जाएं और इसमें खुशबू बस जाए। तो इसे भी हमने 1 मिनट के लिए फ्राई कर लिया। तो इसको भी हम गोंद मखानों के साथ ही शिफ्ट कर लेंगे। अब हम लास्ट में इसमें बहुत थोड़ा सा घी ऐड करेंगे, 1 चम्मच के बराबर, और इसके अंदर ऐड कर देंगे सूखा वाला नारियल। और इसको भी मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 1 से 2 मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए, गोले को भी हमने 2 मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और बहुत ही प्यारी सी अब इसमें से खुशबू आ रही है। हल्का सा कलर भी इसका चेंज हो गया है। बस ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, इसको हल्का सा ही हमें फ्राई करना था। बस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे उसी बर्तन में शिफ्ट कर लेंगे जिसमें ये था। इसे हम अलग शिफ्ट करेंगे। दोस्तों, सारे ही ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो चुके हैं अच्छी तरह से, और तकरीबन 150 से 200 ग्राम घी का ही हमारा इस्तेमाल हुआ है। तो गोले को हम साइड में रख देंगे और ये जो काजू बादाम और पिस्ता है इसे इस तरह से क्रशर में डालकर छोटा छोटा तोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा छोटा छोटा नहीं करना है। मेरे पास ये छोटा क्रशर है, अगर आपके पास बड़ा क्रशर हो तो आप उसमें डालकर क्रश कर लीजिए। अगर आप इसे क्रश नहीं करना चाहते तो आप कुछ सेकंड के लिए इसे ब्लेंडिंग जार में डालकर ग्राइंड कर लीजिए। बस ध्यान रहे, ग्राइंड आपको इतना करना है कि मेवा आपकी ज़्यादा बारीक ना हो। बस एक एक पीस में से हमारे 3-3, 4-4 हिस्से हो जाएं, बस इतना ही हम इसे क्रश करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो इतना ही छोटा छोटा हमें तोड़ना है अपनी सारी मेवा को। पहले हम काजू बादाम और पिस्ते को तोड़ लेते हैं, उसके बाद हम मखाने और गोंद को भी हाथों से इस तरह से क्रश कर लेंगे। देखिए कितने आसानी से हमारा गोंद क्रश हो रहा है, ये टूट रहा है। देखिए क्योंकि ये बहुत अच्छा सिका हुआ है, तो हाथों से हम इसे छोटा छोटा तोड़ लेंगे इस तरह से। और इस क्रशर की मदद से ही हम अपने मखानों को भी इस तरह से छोटा छोटा सा क्रश कर लेंगे। ये कितने आसानी से टूट रहे हैं ये लीजिए दोस्तों, सारी मेवा हमने क्रश कर ली है क्रशर की मदद से। देखिए बहुत ज़्यादा बारीक क्रश नहीं करना है, इसी तरह से दरदरा इसको क्रश करना है। उसी तरह से हमने अपने काजू बादाम और पिस्ते को भी क्रश कर लिया है दरदरा। तो सारी मेवा हम इसी के अंदर शामिल कर लेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे एक बार। और इसी के अंदर हम शामिल कर लेंगे खोपरा यानी कि नारियल। उसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। तो ये मिक्स हो गई हमारी। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम फिर से पैन को गरम करेंगे और इसके अंदर 1 चम्मच घी और ऐड कर देंगे। और घी के हल्के से गर्म होते ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे गुड़। गुड़ को हमने हाथों से छोटा छोटा क्रश कर लिया है ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। इसको इस तरह से चलाते हुए इसकी चाशनी तैयार करेंगे हम। इसमें थोड़ा सा पानी भी शामिल करेंगे ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको अच्छी तरह से कुक करेंगे। आप देख रहे होंगे मेरे गुड़ का कलर काफ़ी डार्क है। डार्क वाला गुड़ बहुत ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि ये थोड़ा एज किया हुआ होता है, तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये लीजिए दोस्तों, गुड़ हमारा बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है और तकरीबन 2 मिनट हमने इसको मीडियम फ्लेम पर कुक कर लिया है। ज़्यादा कुक हमें इसे नहीं करना है क्योंकि इसके हमें 1 तार की या 2 तार की चाशनी तैयार नहीं करनी है। बस गुड़ को हमें मेल्ट करना था। फ्लेम को अब हमने बिल्कुल स्लो कर दिया है। इसके अंदर अब हम अपनी मेवा को शामिल कर लेंगे। अगर आप ये चीनी में बना रहे हैं तो चीनी को भी आप इसी तरह से चीनी की भी चाशनी बनानी है। इसको मिक्स कर लेंगे। फ्लेम हमारा बिल्कुल स्लो है। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। बस हमारा ये मिक्स हो गया। अब हम कर लेंगे फ्लेम को ऑफ और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये हल्का सा गर्म रह जाएगा, इतना गर्म रहना चाहिए कि हम इसे हाथों से टच कर पाएँ, बस इतना गर्म ये होना चाहिए।
जब ये इतना गर्म रह जाएगा तब हम इसके लड्डू बनाना शुरू करेंगे। ये लीजिए दोस्तों, मिक्सचर हमारा हल्का सा ठंडा हो चुका है। ये इतना ठंडा हो गया है कि हम इसे हाथ से टच कर पा रहे हैं। ध्यान रहे ये बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए। अगर आप इसे बिल्कुल ठंडा कर लेंगे तो लड्डू बनाने में परेशानी होगी। तो छोटा छोटा सा पोर्शन लेंगे हाथ में और इस तरह से प्रेस करते हुए, दबाते हुए इसका मीडियम साइज़ का लड्डू बना लेंगे। लड्डू ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसका लड्डू बना लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये लड्डू हमारे बनकर तैयार होने वाले हैं। ये देखिए, इसे प्रेस करते हुए लड्डू बनाना है हमें और साइज़ हमें इक्वल रखना है। ये देखिए, तो ये लीजिए दोस्तों, सारे लड्डू हम इसी तरह से अपने बना के तैयार कर लेंगे। ये लीजिए दोस्तों, तैयार है हमारी मज़ेदार ड्राई फ्रूट लड्डू। इनका टेस्ट इतना अमेजिंग है कि आप इन्हें बार बार बनाने पर मजबूर हो जाएंगे। तो इस सर्दियों ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। साथ में आप अपनी फैमिली को सर्दी खांसी ज़ुकाम से इसके ज़रिए बचा पाएंगे। तो ज़रूर से ट्राई करें इस रेसिपी को भी। और गोंद मखाने भी ज़रूर बना के रखें इस सर्दियों में, जो कि मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड है और बहुत ही ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं उस रेसिपी को। तो आप उसे भी ज़रूर ट्राई करें। मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा दोस्तों। मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई रेसिपी में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।